students, welcome to all of you on this channel. So our today's topic of discussion is the new chapter chemical equilibrium. So chemical equilibrium chapter start karan to pehla I am going to give you one introduction lecture. So today's lecture is introduction lecture because this is the basic topic. These are basic terms which you know before proceeding the chapter chemical equilibrium. So the first is reversible reactions. What is reversible reaction? A reaction in which not only the reactants react to give products under certain conditions, but the products also react under same conditions to give back the reactants is called reversible reaction. This is the representation of reversible reaction. A, B reacts to form L and M. These are reactants, these are products, and this is the sign of reversible reactions. So simple hai ki kuch jehdi reactions ne unna nu jadon aap closed vessel de vich karde ha ta oh complete nahi hundi. Why it is so? Because उस रिएक्शन दे विच उन्हां रिएक्शन दे विच की हुंदा इनिशियली रिएक्टेंट्स रिएक्ट करके प्रोडक्ट बना दिंदे ने, बट आफ्टर सम टाइम की हुंदा जिहड़े प्रोडक्ट ने ओह वापस तो रिएक्ट करके ओरिजिनल रिएक्टेंट्स बना दिंदे ने. इस करके उत्थे जिहड़ियां कंप्लीशन रिएक्शन आपां नहीं देख पाउंदे. सो ओह वाली रिएक्शन जिन्हां दे विच सिर्फ रिएक्टेंट्स ही रिएक्ट ना करके प्रोडक्ट बनाउन, उन्हां दे विच प्रोडक्ट भी वापस तो रिएक्ट करके की बना दें ओरिजिनल रिएक्टेंट्स. दे आर नोन एज रिवर्सिबल रिएक्शंस. ओके, सो दे आर रिप्रेजेंटेड बाय दिस एरो पॉइंटिंग इन ऑपोजिट डायरेक्शंस. दिस पॉइंट्स इन फॉरवर्ड डायरेक्शन, दिस पॉइंट्स इन बैकवर्ड डायरेक्शन. सो दीज आर टू एग्जांपल्स ऑफ रिवर्सिबल रिएक्शन. द फर्स्ट कैटेगरी इज होमोजीनियस रिवर्सिबल रिएक्शंस. सो इन दीज रिएक्शंस, in this type of reactions, all the reactants and products are present in same phase. Same phase का मतलब क्या? जैसे example देखो, hydrogen gas plus hydrogen plus iodine gas, they react to form HI, hydrogen iodide. So in cases दे विच सारे ही जड़े अपने reacting species ने either reactants either products, they are present in gaseous phase. So all are present in same phase, that's why this is the example of homogeneous reversible reactions. And second example is dissociation of PCl molecule. So dissociation of PCl molecule, after dissociation it separates into PCl3 and chlorine. This is gas, this is also a gas, this and this is again a gas. So all are present in same phase, which is gaseous phase here. So this is also example of homogeneous reversible reactions. Second category is heterogeneous reversible reaction. So heterogeneous reversible reaction oh hundiyan ne jinnan de vich reactants and products they are present in different phases, different phases. For example, this example CaCO3, this is calcium carbonate, it is present in solid phase, and calcium oxide, this is also in solid phase, and this carbon dioxide, which is a gas. So in this specific example, the reactant and product, they are present in different phase, because product de vich ik gaseous phase wala jada molecule hai ohdi formation ho rahi hai. So ye example hai heterogeneous reversible reactions di. So this is all about reversible reaction. This is a very basic concept. I hope thonu sab nu isko pehla vi ede bare jehdi a oh knowledge honi a ki reversible reactions kehdi hunde ne. Now come to irreversible reaction. So tell me, what is irreversible reactions? So as the name indicates, these reaction they proceed only in forward direction, they cannot take place in backward direction. So irreversible reactions are those reactions
which cannot occur in reverse direction. That is, ना मतलब क्या है? The reactions in which products do not react under the suitable conditions to give back reactants are called irreversible reaction. Are you getting my point? So this is totally the opposite of reversible reaction. Reversible reaction de vich apa study kita ki reactant react karke product bana dende ne and at the same time products bhi react karke ki bana denge reactants. But in this specific case irreversible reactions de vich this is not so. The reactions which cannot occur in reverse reactions, they are irreversible reactions. So, is there a single jada arrow O point karda hai? This arrow points the reaction from reactants to product. Means A plus B, they react to form C plus D. Okay, so this is the representation of irreversible reaction. So, example dekho. The very simple example is Na, which is in solid form, plus water in liquid form, it forms sodium hydroxide plus hydrogen gas. So balance the reaction, 2 moles here, 2 moles. This is in aqueous form. So this is the example of irreversible reaction because ethe jada arrow hai. वो पॉइंट करता कि ए जो रिएक्शन है ये सिर्फ फॉरवर्ड डायरेक्शन ची होगी. ओके, मींस इस केस दे विच की होगा रिएक्टेंट्स रिएक्ट टू फॉर्म प्रोडक्ट्स बट द प्रोडक्ट्स डू नॉट रिएक्ट अंडर द सूटेबल कंडीशन टू गिव बैक द रिएक्टेंट्स. सो इस केस दे विच एदा कहना कि NaOH प्लस हाइड्रोजन दे फॉर्म Na प्लस वाटर. This is the wrong because a reaction ki hogi sirf forward direction ki hogi, it does not occur in backward direction. So this is the irreversible reactions. Next is the state of chemical equilibrium. What is the state of chemical equilibrium? State of chemical equilibrium. This is also an important topic to understand. So for this, consider any general reversible reaction taking place in a closed vessel. Consider any general reversible reaction. That's why I am considering this sign. So what happens, class? At the start of the reaction, when jado koi bhi reaction start hundi ya, at that time ki hoga? Initially ki hunda, jado reaction start hundi ya, us time ki hunda, jade reactants hunde ne, o react karke ki banaunde ne, products banaunde ne. But with the passage of time is after 1 minute, 2 minute ki hoga, jado reaction chalne jaogi, after some time ki hoga, the concentration of reactants decreases, obviously, because reactant react karke ta product bana rahe ne. So after some time की होगा reactant की concentration की हो जुगी decrease हो जुगी. अगर reactant की concentration decrease हो जुगी तो आप क्या कह सकते हैं कि rate of forward reaction की हो जुगा decrease हो जुगा. Okay, and उधर parallel की process होगा the concentration of products की हो जुगी, products की concentration की हो जुगी increase हो जुगी. इसका के rate of backward direction की होगा increase हो जुगा. ओके, मीन सिंपल है, इनिशियली की हम प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन ज्यादा होगी
आफ्टर सम टाइम की होगा यही प्रोडक्ट रिएक्ट कर सॉरी यही रिएक्टेंट रिएक्ट करके प्रोडक्ट बना देगा मैंने, मतलब रिएक्टेंट की कंसेंट्रेशन डिक्रीज होगी, प्रोडक्ट की कंसेंट्रेशन की होगी इंक्रीज होगी। अगर रिएक्टेंट की कंसेंट्रेशन डिक्रीज होगी एदा मतलब रेट ऑफ फॉरवर्ड डायरेक्शन की हो गया डिक्रीज हो गया, हुण प्रोडक्ट की कंसेंट्रेशन बढ़ गई तो प्रोडक्ट रिएक्ट करके रिएक्टेंट नाल लग जाएंगे, एदा मतलब रेट ऑफ बैकवर्ड डायरेक्शन की हो जाएगा इंक्रीज हो जाएगा। सो एज द टाइम प्रोग्रेसेस की होगा रेट ऑफ फॉरवर्ड डायरेक्शन डिक्रीज हो रहा, रेट ऑफ बैकवर्ड डायरेक्शन इंक्रीज हो गया। उस तो बाद एक एमेजी स्टेज आऊगी वेन की होगा रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन बिकम्स इक्वल टू बैकवर्ड रिएक्शन एंड द सिस्टम अटेन्स केमिकल इक्विलिब्रियम। ओके, सो एट दिस स्टेज की होगा मतलब आफ्टर सम टाइम जो की होगा रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन इट बिकम्स इक्वल टू रेट ऑफ बैकवर्ड रिएक्शन एंड देन की आ जिहड़ा सिस्टम है वह की अटेन कर लूगा, इट अटेन्स केमिकल इक्विलिब्रियम। ओके, सो इहदी जिहड़ी वेरिएशन है उहनूं रिप्रेजेंट कर सकते हैं आपां ग्राफिकली इस फॉर्म दे विच कि जिहड़ा वाई एक्सिस है इत्थे की आ रेट ऑफ रिएक्शन एंड एक्स एक्सिस ते आपां रिप्रेजेंट कर रहे हैं टाइम। सो जिवें मैं हुणे एक्सप्लेन कीता इनिशियली की आ रिएक्टेंट दी कंसंट्रेशन ज्यादा, ए वाला टाइम की है जीरो टाइम मतलब बिल्कुल इनिशियल टाइम है एट द स्टार्टिंग ऑफ रिएक्शन। तो ए वाला जो पॉइंट है इतने की है सिर्फ इनिशियली की ने सिर्फ रिएक्टेंट्स ने, तो इतने की है इनिशियली की है रिएक्टेंट्स ने, तो ए वाली जी कर्व है ए की दी कर्व होगी दसो इनिशियली की सीगा रिएक्टेंट ज्यादा सी, उस तो बाद जो टाइम प्रोसीड हो रहा तो रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन घट गई ए मतलब रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन घट गया। तो आ कर्व जी मैं ड्रॉ की रिप्रेजेंट कर रही है फॉरवर्ड रिएक्शन रेट नू कि किवें टाइम दे नाल रेट ऑफ रिएक्शन फॉरवर्ड रिएक्शन वाला की हो रहा है। जे देखो तुसी देख सकते हो फॉरवर्ड रिएक्शन की हो रहा रेट घट रहा है बिकॉज इनिशियली इन्ना ज्यादा रेट सीगा आ वाली एक्सिस देखना जिवें जिवें आपां टाइम वधा रहे इहदा रेट घट रहा है एक्सपोनेंशियली डिक्रीज हो रहा है जिहड़ा ग्राफ। ओके, एंड इनिशियली प्रोडक्ट्स तां बिल्कुल होणगे नहीं ना, सो इनिशियली प्रोडक्ट इथे लाई करूगा ते विद द पैसेज ऑफ टाइम आई ऑलरेडी टोल्ड यू कि रेट ऑफ बैकवर्ड डायरेक्शन की हुंदा इंक्रीज हुंदा, सो बैकवर्ड इथे रेट जीरो है विद द पैसेज ऑफ टाइम देखो उपर नूं इंक्रीज हो रही है वैल्यू, तो बैकवर्ड रिएक्शन का रेट जिहड़ा की हो रहा इथे दोनों कर्व्स की हो जाणगियां आपस दे विच मिल जाएंगे। सो ए वाली जिहड़ी कर्व है ए किहदे लई आ, दिस इज फॉर बैकवर्ड रिएक्शन एंड दिस इज द स्टेट ऑफ केमिकल इक्विलिब्रियम और इक्विलिब्रियम स्टेट। सो दिस इज द वेरिएशन ऑफ रेट ऑफ रिएक्शन means variation of rate of forward reaction and backward reaction with time. So the chemical equilibrium it may be defined as the state of reversible reaction when the rate of forward reaction is equal to the rate of backward reaction. Okay, so ek aur important hai result ki concentration of each of the reactants A and B and the concentration of each of the products C and D here, it remains constant provided the temperature is maintained. Okay, means equilibrium conditions de ki hoga inna reactants di concentration te products di concentration ki hogi constant hogi. You can write down this state of equilibrium is a state in which variable properties of the
This term do not undergo any noticeable change under a given set of conditions, means a temperature conditions या फिर pressure conditions. So state of equilibrium ते की होगा जिहड़ियां properties नूं आपां measure कर सकते हैं system दीआं नूं, उहनां दे विच जिहड़ा चेंज होगा ना वो नोटिसेबल चेंज नहीं होगा, मीन्स आपां नूं देखण नूं की लग रहा उहनां दे विच कोई चेंज नहीं हो रहा, लेकिन एक्चुअल दे विच की होगा, उहनां च चेंज होगा कि नहीं होगा दसो. सो जिवें च वेक्टर्स ने ते प्रोडक्ट्स ने, सो इहदा मतलब की आ मेजरेबल प्रॉपर्टीज इत्थे कीहड़ियां आ गईआं, मेजरेबल प्रॉपर्टीज लाइक लाइक कंसंट्रेशन हो गया, प्रेशर हो गया, ठीक है. सो मेजरेबल प्रॉपर्टीज दी वैल्यू की होगी, कांस्टेंट होगी, मतलब डज नॉट अंडरगो एनी नोटिसेबल चेंज अंडर गिवन सेट ऑफ कंडीशन, मतलब की स्टेट ऑफ इक्विलिब्रियम दे उहनां दी जिहड़ियां कंसंट्रेशन प्रेशर सिस्टम दा पूरे सिस्टम दा रहे ओ की होगा, कांस्टेंट होगा. बट दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, बट द कॉन्स्टेंसी ऑफ दीज प्रॉपर्टी डज नॉट मीन दैट द रिएक्शन हैज स्टॉप्ड. हुण अगर आपां नूं लग रिहा कि पूरे सिस्टम दी कंसंट्रेशन कॉन्स्टेंट है, ओके, तां इहदा मतलब यह नहीं हैगा कि यह जिहड़ी रिएक्शन है रुक गई, रिएक्शन रुकूगी नहीं. इहदा मतलब यह है कि बोथ जिहड़ी आ फॉरवर्ड फॉरवर्ड ते जिहड़ा बैकवर्ड रिएक्शन है वो कंटिन्यू रहूगा इवन आफ्टर द अटेनमेंट ऑफ दिस इक्विलिब्रियम स्टेट. बट जिहड़ा रेट है फॉरवर्ड रिएक्शन रेट एंड बैकवर्ड रिएक्शन रेट, उहनां दी वैल्यू आपस दे विच की हो जूगी, इक्विलिब्रियम हो जूगी. सो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंक्लूजन हुंदा, इह तुसीं सब ने पहला भी पढ़िया होएगा, इक्विलिब्रियम इज डायनेमिक इन नेचर. डायनेमिक दा मतलब हुंदा किसी भी कोई भी चीज जिहड़ी मोशन दे विच हुंदी है ना, डायनेमिक दा मतलब मोशन दे विच. सो ये जिहड़ी इक्विलिब्रियम स्टेट है, इक्विलिब्रियम स्टेट दे विच आपां ये नहीं कह सकते कि रिएक्शन रुक जूगी, आपां नूं देखण नूं लगूगा कि रिएक्शन रुक गई, क्यों, बिकॉज इत्थे जिहड़ी मेजरेबल प्रॉपर्टी आ उहनां दे विच कोई नोटिसेबल चेंज नहीं आऊगा, बिकॉज जिन्ने रेट ते फॉरवर्ड रिएक्शन हो रही है उन्ने ही रेट ते बैकवर्ड रिएक्शन हो रही है ना. हुण अगर रिएक्टेंट्स मिलके प्रोडक्ट बना रहे ने सी ते डी, फिर सी ते डी वापस तो मिलके की बना देंगे रिएक्टेंट्स, मतलब इन्हां दी ओवरऑल जिहड़ी कंसंट्रेशन है, ओवरऑल जिहड़ा है ना पूरे सिस्टम दी कंसंट्रेशन है वो की रहूगी, कॉन्सटेंट. बट इक्विलिब्रियम इज डायनेमिक इन नेचर बिकॉज इक्विलिब्रियम ते भी रिएक्शन हो रही ने, ऑल्दो रेट ऑफ रिएक्शन की होगा दोनों डायरेक्शन दे विच की होगा सेम होगा. सो दिस इज ऑल अबाउट द स्टेट ऑफ केमिकल इक्विलिब्रियम. नेक्स्ट इज द लॉ ऑफ मास एक्शन. नेक्स्ट इज लॉ ऑफ मास एक्शन. सो दिस टेल्स अस अबाउट द रिलेशनशिप बिटवीन द रेट ऑफ रिएक्शन एंड कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट्स. द रिलेशनशिप बिटवीन रेट ऑफ रिएक्शन एंड कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट इज गिवन बाय दिस लॉ. सो दिस लॉ स्टेट्स दैट द रेट at which a substance, the rate at which a substance reacts is directly proportional to its active masses. And hence the rate of chemical reaction is directly proportional to product of active masses of reactants with each term raised to power equal to its coefficient in chemical reactions. Okay. For example, A ते B reactants मिलके की बना रहे ने, products बना रहे ने. So इस केस दे विच अगर आपां लॉ ऑफ मास एक्शन अप्लाई कर दे आं तां रेट डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा A and B. तुसी लिखी लो दी कंप्लीट जड़ी डेफिनेशन है. The rate of a
reaction is directly proportional to the rate of chemical reaction is directly proportional to the product of active masses of the reactants with each term raised to the power equal to its coefficients in chemical equation. या ए कह सकते हो विद ईच टर्म रेज टू पावर इक्वल्स टू इट्स स्टोइकोमेट्रिक कोएफिशिएंट्स. ओके, सो सिमिलरली ए जो एग्जांपल में लिखी है इस दे विच जड़े रिएक्टेंट्स ने रिएक्टेंट्स के ऊपर कोई पावर नहीं है या फिर ए केमिकल की पावर वन नहीं है तो इस करके रेट डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा प्रोडक्ट ऑफ एक्टिव मासिस ऑफ रिएक्टेंट रेज टू देयर पावर. इतने कोई पावर नहीं था इतने ओमिट कर सकते हैं. इस करके इतने की लिखा हुआ कुछ नहीं लिखा हुआ. And what it represents the active mass of reactant and these both are in fact active masses of reactants. Okay, active masses apa generally lene hain molar concentration de vich, means mole per liter de vich. The constant of proportionality the sign remove karan de layi, a directly proportional the sign remove karan de layi apa a constant use kar sakde hain. It is known as rate कॉन्स्टेंट. ओके, सो हम अगर कोई जनरल रिएक्शन है ए स्मॉल ए, अगर ये जनरल रिएक्शन है इसका मतलब ये वाला कोएफिशिएंट्स नहीं तो इसका जो रेट है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा ए दी पावर दिस स्मॉल ए, सिमिलरली बी दी पावर दिस स्मॉल बी, बिकॉज ए इस रिएक्शन के बीच जो कोएफिशिएंट्स ने स्मॉल ए एंड स्मॉल बी, इनफैक्ट इतने जड़े थे उतने की थे वन वन थे कोएफिशिएंट्स. So this is all about law of mass action and the last topic of today's lecture is the law of chemical equilibrium. Pehla hum padhte the state of chemical equilibrium. Now we are going to discuss about law of chemical equilibrium ki chemical equilibrium ka jada law hunda ki hunda te edi jehdi derivation hai oh kive karde hain. This is very simple. इसके लिए आप नॉलेज होनी चाहिए लॉ ऑफ मास एक्शन की. आप करना कोई भी रिवर्सिबल रिएक्शन लैनी है इक्विलिब्रियम से उस रिवर्सिबल रिएक्शन से अप्लाई करना लॉ ऑफ मास एक्शन का, तो फिर आप मैथमेटिकली जी डेरिवेशन होंगी है फॉर दिस लॉ ऑफ केमिकल इक्विलिब्रियम आप कर सकते हैं ड्राइव कर सकते हैं. सो द फर्स्ट स्टेप ऑफ दिस लॉ ऑफ केमिकल इक्विलिब्रियम इज कंसीडर जनरल रिवर्सिबल रिएक्शन. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. यू हैव टू कंसिडर एन जनरल रिवर्सिबल रिएक्शन ए स्मॉल ए कैपिटल ए स्मॉल बी कैपिटल बी. ए मीन्स रिएक्टेंट्स ने ए की रिप्रेजेंट कर रहे हैं साइन ऑफ रिवर्सिबल रिएक्शन ते रिएक्ट करके बना रहे ने प्रोडक्ट्स अप टू सो ऑन. दिस इज स्मॉल एल दिस इज कैपिटल एल. सो उस तो बाद लिखो तुसी रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन बाय अप्लाइंग लॉ ऑफ मास एक्शन एंड इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू दिस एंड कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनलिटी यूज करना आपका के एफ. वाई के एफ दिस इज द रेट कांस्टेंट फॉर फॉरवर्ड रिएक्शन. इस करके स्मॉल एफ यूज किया a the power small a b the power small b. Similarly rate of backward reaction it is directly proportional to these are products l the power small l m the power small m is equal to kb directly proportional the sign remove karne liye constant of proportionality use karna. Okay, so a is the rate for both reaction फॉरवर्ड रिएक्शन एंड दिस इज फॉर बैकवर्ड रिएक्शन. दिस के एफ इज द रेट कॉन्स्टेंट फॉर फॉरवर्ड डायरेक्शन रिएक्शन एंड दिस इज द रेट कॉन्स्टेंट फॉर बैकवर्ड रिएक्शन. नाउ एट केमिकल इक्विलिब्रियम
ही होगा केमिकल इक्विलिब्रियम पे, वी ऑलरेडी स्टडीड दैट एट केमिकल इक्विलिब्रियम द रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन इज इक्वल टू बैकवर्ड रिएक्शन रेट. सो पुट दीज वैल्यू के एफ, ए द पावर स्मॉल ए, बी द पावर स्मॉल बी इज इक्वल टू के बी, एल द पावर स्मॉल एल, एम द पावर स्मॉल एम. आफ्टर दिस एडजस्ट दिस इक्वेशन, दिस के बी इन्हें लेफ्ट हैंड साइड से ले आओ एंड ए होल फैक्टर राइट हैंड साइड से ले जाओ. के एफ अपॉन के बी इज इक्वल टू एल द पावर स्मॉल एल, एम द पावर स्मॉल एम अपॉन ए द पावर स्मॉल ए, बी द पावर स्मॉल बी. सो दिस इट इज अ रेट कॉन्स्टेंट कैपिटल के. सो दिस कैपिटल के इज ऑल्सो नोन एज इक्विलिब्रियम कॉन्स्टेंट. सो हम अगर थोनों दो चीजें डिफाइन करनी हो, इक्विलिब्रियम कॉन्स्टेंट या फिर लॉ ऑफ केमिकल इक्विलिब्रियम, सो इन दोनों की डेफिनेशन सेम बनूंगी बिकॉज इक्विलिब्रियम कॉन्स्टेंट is equal to this whole factor. Suppose it is equation number first. So this equation number first is the expression for law of chemical equilibrium. And this capital K is equilibrium constant. So equilibrium constant may be defined as the ratio of product of equilibrium concentration of product to the product of equilibrium concentration of reactants with each term raised to the power equal to its coefficient in the balanced equation. So similarly, the law of chemical equilibrium, it is also stated that at a given temperature, the ratio of product of equilibrium concentration of product to that of reactants with each term raised to the power equal to its coefficient in a balanced equation has a constant value. So this is all about the law of chemical equilibrium. And that's it for the day, students. Thanks to all of you for listening this lecture.